पुरानी खांसी जो है बहुत ज़्यादा भयंकर होती है ये, और एक बार छिड़ जाए तो आँखों से पानी निकलने लगता है और कईयों का पेशाब भी निकल जाता है। परंतु जो नुस्खा अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ, यदि आप इसको ध्यानपूर्वक सुनते हैं, समझते हैं, लिख करके रखते हैं, तो चाहे आपका कितना ही पुराने से पुराना रोग है, ये ऐसे समाप्त होता है जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तिल्ली जला के समाप्त करती है। इसके लिए 4 चीज़ें हैं: सफ़ेद मिर्च, वायवरिंग, सौंठ और पिपली। इन चारों चीज़ों को बराबर मात्रा में पीस के कपड़ छान कर ले तो बहुत ही बढ़िया, नहीं तो ब्रिक छानने से छान के किसी भी शीशी में रख लें। अब इसमें से जब भी आपको खांसी उठने लगे तो चाय वाला आधा चम्मच मुंह में डाल के ऊपर से चाहे गुनगुना पानी पी लें, चाहे आप दूध पी लें, आपकी खांसी बिल्कुल आराम से बैठ जाएगी। और ये क्रिया आप यदि 4-4 घंटे बाद 1-1 चम्मच ले रहे हैं तो पहले दिन आपको 15 से 20% का आराम मिलेगा और 15 दिन में आपको 50 से 60% आराम मिलेगा। 1 महीने में खांसी का नामो निशान नहीं रहेगा।